أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. یہ سورہ احزاب کی جس کا نمبر 33 ہے اس کی ابتدائی 6 آیتیں ہیں. ان کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیں کہ اے نبی اللہ کی ناراضگی سے بچو اور کافروں اور منافقوں کی اطاعت مت کرو. بلا شبہ اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے. تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے جو وحی کی جا رہی ہے اس کی پیروی کرو. بلا شبہ اللہ تمہارے کاموں سے باخبر ہے. اللہ پر بھروسہ کرو. بھروسہ کرنے کے لیے اللہ کی ذات کافی ہے. اللہ نے کسی آدمی کے اندر دو دل نہیں رکھے ہیں. اور جن بیویوں کے ساتھ تم زہار کرتے ہو اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہاری مائیں نہیں بنایا ہے. اور جنہیں تم پکارتے ہو یا جنہیں تم اپنا منہ بولا بیٹا کہتے ہو اللہ نے تمہیں تمہارا بیٹا نہیں بنایا ہے. یہ تمہاری بات ہے جو تم اپنے منہ سے نکال دیتے ہو. اللہ حق بات کہتا ہے اور وہ سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے. منہ بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کی نسبت سے پکارو. یہ اللہ کے نزدیک زیادہ منصفانہ بات ہے. اور اگر تمہیں نہ معلوم ہو کہ ان کے باپ کون ہیں تو وہ تمہارے دینی بھائی اور رفیق ہیں. نادانستہ جو بات تم کہو اس کے لیے تم پر کوئی گرفت نہیں ہے لیکن اس بات پر ضرور گرفت ہے جس کا تم دل سے ارادہ کرو. اللہ درگزر کرنے والا اور رحیم ہے. بلا شبہ نبی تو اہل ایمان کے لیے ان کی اپنی ذات پر مقدم ہے اور نبی کی بیویاں ان کی مائیں ہیں. اور کتاب اللہ کی روح سے عام مومنوں و مہاجرین کی بنسبت رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں. البتہ اپنے رفیقوں کے ساتھ تم کوئی بھلائی کرنا چاہو تو کر سکتے ہو. یہ حکم کتاب الہی میں لکھا ہوا ہے. یہ جو آیتیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے سلسلے میں بہت قیمتی اصول بہت وضاحت کے ساتھ مثالوں کے ساتھ پیش کرتی ہیں. اور اس میں مخاطب کیا گیا ہے نبی کو اور نبی سے یہ کہا گیا ہے کہ تمہیں اللہ کی اطاعت کرنی ہے. اللہ کی وحی کی
इत्तिबा और पैरवी करनी है, जिसका मतलब यह हुआ कि अगर नबी को अल्लाह ताला की इताअत करनी है तो नबी की उम्मत को, नबी पर ईमान लाने वालों को, नबी के पैरोकारों को अल्लाह की इताअत के अलावा कोई चारा ही नहीं है उनके सामने। उन्हें तो हर हाल में अल्लाह ताला की इताअत करनी है। यानी अगर नबी को इताअत का हुक्म दिया जा रहा है तो फिर उसकी उम्मत के लिए किसी नाफरमानी की और इताअत से फरार की कैसे गुंजाइश निकल सकती है। तो फरमाया पहले कि ए नबी, अल्लाह की नाराज़गी से बचो, इत्तकिल्लाह। तक्वा का मतलब होता है अल्लाह की नाराज़गी से बचना। ज़िंदगी के हर कदम पर, हर लम्हे में, हर काम करते हुए ये देखना कि इसके करने से अल्लाह ताला खुश होगा या नाराज़ होगा। तो जो ज़िंदगी इस तरह से गुजरती है कि हर हर कदम पर अल्लाह ताला की नाराज़गी की फ़िक्र हो कि कहीं वो नाराज़ ना हो जाए, वो मुकम्मल इताअत की ज़िंदगी होती है। और फिर ये फरमाया कि वला तुतिअल काफिरीन वल मुनाफिकीन, काफिरों और मुनाफिकों की इताअत नहीं करो। तो इससे मालूम यह हुआ कि काफिर और मुनाफिक अल्लाह ताला की इताअत के मुकाबले में एक इताअत का निज़ाम खड़ा करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि उनकी सुनी जाए, उनकी चले, उनकी मानी जाए। और ये मसला नबी के, न सिर्फ नबी के सामने आता है बल्कि नबी के हर उम्मती के सामने आता है कि कदम कदम पर अल्लाह ताला के इनकार करने वाले, चाहे वो खुलकर इनकार करने वाले काफिर हों या दिल से इनकार करने वाले मुनाफिक हों, वो अपनी इताअत की तरफ बुलाना चाहते हैं और अपनी इताअत पर मजबूर करते हैं। ऐसी सूरत में बहुत ज़रूरी हो जाता है कि इंसान अपना मौक़िफ़ बहुत वाज़े रखे कि वो अल्लाह का मुती व फरमाबरदार है, उसे अल्लाह की नाराज़गी से बचने की फ़िक्र है, बाकी अल्लाह के मुकाबले में किसी की भी नाराज़गी से बचने की उसे फ़िक्र नहीं है। और फिर फरमाया कि अल्लाह ताला अलीम है और हकीम है। तो जो अलीम हो, हर चीज़ से वाकिफ़ हो, इंसान के मसालेह से वाकिफ़ हो, इंसान के फ़ायदों और नुकसान से वाकिफ़ हो, वो इससे वाकिफ़ हो कि इंसानों के लिए क्या बेहतर है और इंसानों के साथ क्या पेश आने वाला है, पर्दे गैब में क्या है, पर्दे हाजिर में क्या है इंसानों के ताल्लुक से, और वो हकीम हो, उसको ये मालूम हो कि क्या बेहतर है। तो इल्म का मतलब ये हुआ कि क्या होना है, क्या होने वाला है, क्या हो रहा है, किस अमल के नतीजे में क्या हो सकता है, उसका सारा इल्म। और हिकमत का मतलब ये है कि जब एक इंसान के हक में क्या बेहतर है, इसका इल्म। तो इल्म और हिकमत दोनों अल्लाह के पास हैं, तो फिर अल्लाह की इताअत होनी चाहिए। और वो लोग जो कि इल्म से भी खाली हैं, हिकमत से भी खाली हैं, उनकी बात क्यों मानी जाए अल्लाह ताला की बात के मुकाबले में। फरमाया वत्तबे मा यूहा इलैका मिन रब्बिक, अल्लाह ताला की मर्ज़ी कैसे मालूम होगी? अल्लाह ताला की मर्ज़ी मालूम होगी अल्लाह ताला की वही से। अल्लाह ताला खुद बताएगा कि ये मेरी मर्ज़ी है, मैं इससे नाराज़ होता हूँ और मैं इससे खुश होता हूँ। तो अल्लाह ताला की वही दरअसल अल्लाह ताला की मर्ज़ी की खबर है और फिर उसी की इत्तिबा करनी है। तो अल्लाह ताला की इताअत का मतलब है अल्लाह ताला की वही के में जितने भी अहकाम हैं उनको मानना, अल्लाह ताला की वही की मुकम्मल पैरवी करना। वत्तबे मा यूहा इलैका मिन रब्बिक का मतलब है कि अल्लाह ताला की तरफ से जो कुछ आए उन सब चीज़ों की पैरवी करो। और फिर फरमाया कि इन्नल्लाह काना बिमा तअमलूना बखबीरा, कि बिला शुबा अल्लाह ताला तुम्हारे सारे कामों से बाखबर है। तो जब तुम इताअत करते हो तब भी उसको खबर होती है और जब तुम इताअत से हटते हो तब भी उसको खबर होती है। तो ऐसी बाखबर ज़ात के हुजूर में नाफरमानी करना, ये तो अपना बहुत बड़ा नुकसान कर देना है और यकीनी नुकसान कर देना है। ऐसा नहीं है कि पता मतलब छुप जाएंगे, हो सकता है ये अमल ओझल हो जाए, नहीं। फरमाया कि तुम्हारे सब कामों से वो बाखबर है, एक एक बात जानता है। और फिर फरमाया वतवक्कल अलल्लाह,
वकफ़ा बिल्लाह वकीला। अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते में जो भी चैलेंजेस आए, जो भी ख़तरे आए, जो भी दुश्वारियाँ आए, अल्लाह ताला पर भरोसा करो। अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा भरोसा करने के काबिल कोई है ही नहीं, किसी और का सहारा मत तलाश करो। तो अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते में जो दुश्वारी आए, अल्लाह ताला के पे ऊपर भरोसा करके उस दुश्वारी से आगे गुजरो। तो ये बहुत अहम बात फरमाई, क्योंकि इताअत के रास्ते में बार बार कदम कदम पर ऐसे मौके आते हैं कि आदमी को ये लगता है कि इताअत करने के नतीजे में कहीं वो नुकसान नहीं उठाए, कहीं वो किसी बड़ी परेशानी में नहीं पड़ जाए, कहीं दुनिया उससे नाराज़ नहीं हो जाए, लोग उसके दुश्मन नहीं हो जाए, और बज़ाहिर जो उसके सहारे नज़र आ रहे हैं वो सहारे कहीं छिन जाए। तो अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते में दुनियावी सहारों के दूर हो जाने, छिन जाने का बार बार अंदेशा सामने आता है। और अगर अल्लाह ताला के ऊपर मुकम्मल भरोसा नहीं हो और अल्लाह ताला को इंसान अपना वाहिद वकील नहीं समझे, तो हर कदम पर उसके सामने ये परेशानी होती है, फिक्रमंदी होती है कि दुनिया के सहारे का ख्याल करें या अल्लाह ताला की इताअत करें। क्योंकि अल्लाह ताला की इताअत के रास्ते में बहुत सारे लोगों को नाराज़गी और बहुत सारे लोगों का दूर हो जाना, बहुत सारे दुनियावी सहारों का छीन जाना ये ज़रूरी है। तो फरमाया कि अल्लाह ताला के इताअत के रास्ते में तुम्हें किसी की फिक्र नहीं होनी चाहिए, किसी सहारे का ख्याल नहीं होना चाहिए, क्योंकि सहारा तो अल्लाह ताला का है। अल्लाह ताला पर भरोसा करते हुए अल्लाह ताला की इताअत करनी है। और उसके बाद फिर फरमाया बहुत खूबसूरत बात, दिल में उतर जाने वाली बात, फरमाया मा जअलल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैन फ़ी जौफ़ी। अल्लाह ताला ने किसी इंसान के अंदर दो दिल नहीं रखे कि वो एक दिल से अल्लाह की इताअत करे और एक दिल से किसी और की इताअत करे। एक दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत बसा ले और एक दिल में दूसरों की मोहब्बत बसा ले। दिल तो एक है, अल्लाह ताला की मोहब्बत के साथ साथ किसी और की मोहब्बत रखी जाए जो अल्लाह ताला की मोहब्बत के बराबर हो, या अल्लाह ताला की इताअत के जज्बे के साथ अल्लाह ताला के मुकाबले में दूसरों की इताअत का भी जज्बा पाला जाए, ये नहीं हो सकता है। जिस दिल में अल्लाह ताला की इताअत का जज्बा पाल लिया जाए, उस दिल में फिर किसी और की इताअत का जज्बा पालने की गुंजाइश ही नहीं रहती। अल्लाह के रसूल की इताअत भी दरअसल अल्लाह ताला की इताअत होती है, और अल्लाह ताला की और अल्लाह के रसूल की इताअत के अलावा इनके मुकाबले में किसी और की इताअत के लिए दिल में जगह बाकी नहीं रहती है। उसके लिए फिर एक और दिल की ज़रूरत होगी। और जो दोनों अल्लाह की इताअत और किसी और की इताअत अल्लाह के दुश्मनों की इताअत को अपने दिल में जमा करें, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के दुश्मनों की मोहब्बत को अपने दिल में जमा करना चाहे, वो दरअसल खाम ख्याली में मुब्तला होता है, वो एक बहुत बड़ी गलती कर रहा होता है। वो दरअसल अल्लाह के दुश्मनों की मोहब्बत को अपने दिल में बसा रहा होता है और कहने को अल्लाह का नाम भी लेता है। क्योंकि जिस दिल में अल्लाह के दुश्मनों की मोहब्बत आ जाए, फिर अल्लाह की मोहब्बत वैसे ही वहाँ से रुखसत हो जाती है। तो ये सूरत कि परिवशों से चाहती, बुतों से रस्मों रहती, खुदा का नाम भी लिया बतौर ज़ेब दास्ता, तो फिर ऐसी सूरत में तो अल्लाह का नाम जो है वो सिर्फ कहानी को खूबसूरत बनाने ही के लिए होता है, हकीकत में तो दूसरों ही की चाह दिल में बसी होती है। तो फरमाया कि देखो, अल्लाह की मुकम्मल इताअत करनी है, अल्लाह की इताअत में किसी और को शरीक ही नहीं करना है, क्योंकि तुम्हारे पास एक दिल है। वो दिल या तो अल्लाह के नाम करना होगा तुम्हें, या अल्लाह के दुश्मनों के हवाले कर दो, और जाहिर है कि दोनों के अंजाम अलग अलग होंगे। इसके बाद फिर अल्लाह ताला ने मिसालों के ज़रिए से इताअत के सिलसिले में एक बहुत बड़े उसूल की तरफ रहनुमाई फरमाई, और वो ये कि अल्लाह की मुकम्मल इताअत करनी है। इस दुनिया में अल्लाह ताला की तरफ से बंदों को दो तरह के कानूनों का साबिका पड़ता है, यानी इस दुनिया पर अल्लाह ताला के दो कानून नाफिज हैं, और दोनों कानूनों में अल्लाह ताला की पूरी इताअत करनी है।
एक है फितरत का कानून और एक है वही का कानून। कानून एक वो कानून है जो कि वही के जरिए मिलता है और एक वो कानून है जो कि फितरत के जरिए मिलता है, और दोनों कानून अल्लाह ताला के भेजे हुए हैं, अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं, और इन दोनों में से किसी भी कानून में अल्लाह ताला की नाफरमानी की इजाज़त नहीं है। तो ये फरमाया कि देखो तुम अपनी बीवियों को, ये अरबों के यहाँ एक जाहिलाना रस्म थी कि वो अगर अपनी बीवी से नाराज़ होते और अपनी बीवी को बाकी रखते हुए अपने ऊपर हराम करना चाहते कि वो कानूनी तौर पर बीवी भी रहे लेकिन वो हराम हो जाए, यानी उससे के जो हुकूक़ हैं इज़्दिवाजी हुकूक़ उनसे छुट्टी मिल जाए, तो इसके लिए वो क्या करते थे, वो कहते थे अपनी बीवी से कि तुम मेरी माँ की तरह हो, तुम्हारी पीठ मेरी माँ की पीठ की तरह है, यानी अब तुमसे मैं, तुम मेरे लिए उसी तरह हराम हो जिस तरह से मेरी माँ मेरे लिए हराम है। तो ये एक जाहिलाना रस्म थी, यानी अगर इंसान को के सामने दो रास्ते हैं शराफत के, या तो वो जो कुरान मजीद सामने रखता है, या तो अगर बीवी तुम्हें पसंद नहीं है, बीवी के साथ नहीं रहना है, साजगारी नहीं हो पा रही है, तो बीवी को रुख्सत कर दो भले तरीके से, और अगर बीवी को साथ रखते हो तो फिर भले तरीके से साथ रखो। तो भला तरीका ये मोमिन की ज़िंदगी की पहचान होनी चाहिए, कभी कोई भोंडा तरीका उसकी ज़िंदगी में दाखिल नहीं होना चाहिए। तो ये एक भोंडा तरीका था, ये एक जहालत पर मबनी तरीका था कि बीवी को रखे हुए भी हैं और उसको माँ करार दे के उससे फासला भी बनाए हुए हैं, उसको अपने ऊपर हराम भी कर लिया है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि देखो ये कानून, वो जो हमने फितरत का कानून बनाया है ये उसके खिलाफ, जो माँ है वो, जो बीवी है वो माँ नहीं बन सकती, माँ तो वो है जो फितरत का कानून जिसे माँ करार देता है, यानी जिसके जो तुमको जनती है वो तुम्हारी माँ है, उसके अलावा कोई माँ हो ही नहीं सकता। ये अल्लाह ताला का बनाया हुआ कानून है कि अल्लाह ताला ने ये इंतज़ाम किया है कि एक माँ अपने बच्चे को जने और जनने के बाद वो उसकी माँ हो जाए। अब अगर कोई किसी और औरत को अपनी माँ बनाता है तो वो दरअसल कानून इलाही की नाफरमानी करता है, उसमें मुदाखलत करता है, उसको बदलना चाहता है। तो अल्लाह ताला के कानून को बदलने की इजाज़त किसी को नहीं है, तो ना कानून फितरत को बदलने की इजाज़त है, ना कानून वही को बदलने की इजाज़त है। तो ये कानून फितरत है कि बीवी बीवी है और माँ माँ है, और माँ वो है जिसने तुमको जना है, कोई और औरत माँ नहीं हो सकती है तुम्हारे कह देने से, माँ वो है जिसे अल्लाह ने माँ बनाया है, उसके अलावा तुम्हें इख्तियार ही नहीं है किसी को अपने तौर पर माँ बनाने का। तो एक तो इस जाहिलाना रस्म पर चोट की, क्योंकि ये जाहिलाना रस्म, इसके दूसरे जो अखलाकी और समाजी नुकसानात हैं वो अपनी जगह, लेकिन इसका सबसे ख़तरनाक पहलू ये है कि ये अल्लाह ताला के कानून फितरत में मुदाखलत है कि अल्लाह ताला ने जिसे माँ करार दिया है उसके अलावा किसी और को माँ करार दिया जाए, और अल्लाह ताला ने जिसको बीवी बना के रखने को कहा है उसको बीवी बना कर नहीं रखा जाए, कुछ और बना कर रखा जाए। इसी तरह एक और बात की तरफ इशारा किया, इसी उसूल की एक और मिसाल फरमाया, वमा जाला दियाकुम अबनाकुम, तुम्हारा बेटा वो है जो कि वाकई तुम्हारे सुल्ब से पैदा हुआ है, लेकिन जो जिसे तुमने अपने बेटे के तौर पर बुलाने लगे, जो जिसे तुम, और जिसे तुमने अपने मुंह से बेटा कह दिया, मुंह से बेटा कहने से बेटा नहीं होता है, बेटा वो है जिसे अल्लाह ताला ने अपने कानून फितरत के तहत तुम्हारा बेटा बनाया है। तो बीवी को माँ कह देना और
किसी ऐसे शख्स को जो बेटा नहीं है उसको बेटा कह देना, ये अल्लाह ताला के कानून फितरत की में मुदाखलत है और उसकी नाफरमानी है, उसमें तब्दीली करने की कोशिश है। तो अल्लाह ताला के कानून फितरत का भी उसी तरह से एहतराम किया जाएगा जिस तरह से अल्लाह ताला के कानून वही का एहतराम किया जाना ज़रूरी है। इसकी और भी मिसालें हैं। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने ये कानून बनाया है कि शौहर औरत और मर्द मिलकर एक जोड़ा बनेगा, ये अल्लाह ताला का कानून फितरत है। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में जो ज़िंदगी बसाई है, जो ज़िंदगी का निज़ाम बनाया है और जो ज़िंदगी का तसलसल रखा है वो इसी पर मबनी है। अल्लाह ताला ने जितनी भी जिंदा मखलूकात बनाई हैं अल्लाह ताला ने ज़ौजियत की बुनियाद पर बनाई है कि एक नर होगा एक मादा होगा और नर और मादा से इस दुनिया में ज़िंदगी की मुख्तलिफ शक्लें जारी और सारी रहेगी, ये अल्लाह ताला का कानून है। अब अगर कोई इस कानून के खिलाफ कोई निज़ाम खड़ा करता है, कोई तसव्वुर पेश करता है नर और नर एक साथ रहे मादा और मादा एक साथ रहे, तो वो कानून फितरत को तोड़ता है वो, क्योंकि ये तो उस पूरे निज़ाम के खिलाफ है जिस पर ये दुनिया कायम है। ये दुनिया ज़ौजियत के निज़ाम पर कायम है, नर और मादा की ज़ौजियत के निज़ाम पर कायम है। इसके अलावा इससे बाहर निकलना अल्लाह ताला के कानून की सरी खिलाफ वर्जी है। तो इसलिए ऐसी कोई भी बात जो कि अल्लाह ताला के किसी कानून फितरत के ख़िलाफ़ हो, वो अगर कानून वही में उसका जिक्र नहीं भी मिले फ़र्ज़ कीजिए, तब भी इस बुनियाद पर उसको रद्द कर देना चाहिए कि ये अल्लाह ताला के कानून फितरत के ख़िलाफ़ है। फरमाया कि ज़ालिकुम क़ौलुकुम बि अफ़वाहिकुम, ये तो तुम्हारे मुंह की बातें हैं, तुम्हारे बड़बोल हैं, तुम ऐसे ही बकवास कर रहे हो। कानून तो अल्लाह ताला ने बनाए हैं, दुनिया में जिंदगी अल्लाह ताला चला रहा है, सारे इंतजाम अल्लाह ताला ने चलाए हैं, उसी के मुताबिक कवानीन बनाए हैं, और तुम जो है उन सबको नज़रअंदाज करके उल्टी सीधी बातें करते हो। और फिर फरमाया वल्लाहु यकूलुल हक व हुवा यहदी सबील, हक बात अल्लाह कहता है और अल्लाह की कोई बात हक के खिलाफ नहीं होती, और ये एक बहुत बड़ी बात है कि वही दरअसल मुकम्मल तौर पर हक होती है, उसकी किसी भी बात को नाहक करार दिया ही नहीं जा सकता है किसी भी दलील से। और ये जो वही होती है, ये जो अल्लाह ताला के कवानीन हैं, इनका ताल्लुक किसी एक ख़ास मसले से ज़िंदगी के नहीं होता है, ज़िंदगी के किसी एक गोशे से नहीं होता है, ये तो पूरा पूरा जो निज़ाम ज़िंदगी है कायनात का, उस पूरे निज़ाम कायनात पर मुहित बातें होती हैं कि उसमें से अगर किसी एक चीज़ को तब्दील किया जाए तो वो बिल्कुल एक अजनबी तब्दीली होती है पूरी कायनात के लिए। और फिर फरमाया वह यहदी सबील, अल्लाह ताला जो रास्ता दिखाता है वो सीधा रास्ता होता है, अल्लाह ताला सीधा रास्ता दिखाता है। कुरान मजीद में अगर आप पूरे कुरान मजीद के का इस्तिखरा करेंगे तो आप देखेंगे कि लफ्ज़ हिदायत कुरान मजीद में हमेशा सीधे रास्ते की तरफ, यानी खैर और शर के जो दो रास्ते होते हैं, खैर के रास्ते की तरफ रहनुमाई करने के लिए इस्तेमाल होता है। और असबील भी, अल के साथ असबील भी कुरान मजीद में हमेशा सीधे रास्ते के लिए इस्तेमाल होता है। तो अल्लाह ताला की तरफ से जो हिदायत आती है वो सीधे रास्ते ही की हिदायत होती है, यानी अल्लाह ताला की भेजी हुई हिदायत को आदमी अगर थाम ले तो पूरे यकीन और एतमाद के साथ उस पर चल सकता है कि मैं बहरहाल इस रास्ते पर चलकर तो मैं कामयाबी और निजात की मंजिल पर पहुंचूंगा, ये रास्ता वहीं तक जाता है और यही रास्ता वहीं तक वहां तक जाता है। आगे फरमाया कि उदउहुम लिआबाहिम हुवा अक्सतु इंदल्लाह,
जिन बच्चों को तुमने अपना बेटा बनाया है उनके अगर बापों का इल्म हो कि वो किसके बेटे हैं, तो फिर उन्हीं के नाम से उनको बुलाओ। और बताया कि ये अल्लाह ताला के नज़दीक इंसाफ की बात है, क्योंकि मालूम होना चाहिए कि ये बेटा जिसका है जाहिर है कि उसके हुकूक उसको मिलेंगे, और आपकी विरासत में से का हकदार वो है जो कि हकीकत में आपका बेटा है, जो आपके हकीकी वारिसीन है, और जिसको आपने अपना बेटा बना लिया है वो हकीकी तौर पर वारिस है अपने बाप के नसब का और अपने बाप की विरासत का। तो किसी को उसके हकीकी नसब से क्यों महरूम किया जाए और किसी को उसके हकीकी विरासत से क्यों महरूम किया जाए, ये इंसानों को इख्तियार क्यों मिलेगा? तो फरमाया हुआ अक्सत इंदल्लाह, इंसाफ की बात है कि हर एक को उसका नसब मिले, हर एक को उसका हिस्सा विरासत मिले, और उसकी उसका जो तारीखी तसलसल है वो उसका बाकी रहे। फिर फरमाया कि हाँ, अगर ऐसी कोई सूरत पाई जाए कि उनके बापों को तुम नहीं जानते हो, तो इसका मतलब ये नहीं कि अपना बेटा बना लो तुम उनके बाप बन जाओ, नहीं, फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीनी व मवालीकुम, तुम उनके साथ हमदर्दी करना चाहते हो तो फिर उनके दीनी भाई बन जाओ, वो तुम्हारे दीनी भाई हैं, वो तुम्हारे मवाली हैं, यानी तुम उनके सरपरस्त बन जाओ, उनके रफीक बन जाओ, उनकी सारी जितनी हमदर्दी, जितनी गमगुसारी और जितनी मदद और जैसा ताउन वो सब पेश करो, ये सब मतलूब है, लेकिन अल्लाह के कानून में मुदाखलत मत करो, क्योंकि अल्लाह ताला के कानून में मुदाखलत का मतलब ये होता है कि फिर एक कानून से दूसरा कानून, दूसरे कानून से तीसरा कानून, तो अल्लाह ताला के कानूनों को तोड़ने का सिलसिला शुरू हो जाता है, और फिर बात कहाँ तक पहुँचे और इंसानियत किस तबाही से दोचार हो और किस गिरावट से दोचार हो, इसका कुछ अंदाज़ा नहीं किया जा सकता, क्योंकि अल्लाह ताला के कानून तो इंसानों को इंसानों के बाइज़्ज़त मकाम पर रखने के लिए है, और जब किसी कानून से इन्हिराफ होता है तो इंसान के मकाम में गिरावट आती है। और फिर आगे फरमाया कि देखो, गलती से जो कुछ हो गया, तुम नहीं जानते थे कि हराम है और हो गया, तो उसमें तो कोई गुनाह की बात नहीं है, अल्लाह ताला माफ़ करेगा, लेकिन तुम ये जानते थे कि ये मना है, ये अल्लाह ताला का कानून है, और उसके बावजूद तुमने इरादा किया उसको तोड़ने का, मा तअम्मदत कुलूबुकुम, तो फिर ये बहुत खतरनाक बात है, इससे बहुत ज़्यादा डरने और चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। वकान अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह ताला गफूर रहीम है, मतलब ये कि जो गलती हो गई उस पर तो गुनाह नहीं मिलेगा, तौबा कर लो, लेकिन जो तुमने दिल के इरादे से कर लिया है, चूंकि अभी जिंदगी बाकी है, इम्तिहान जारी है, तो उसके लिए भी तुम फौरन तौबा कर लो, अपने दिल के इरादे को बदल दो, क्यों? अल्लाह ताला गफूर और रहीम है, तो बड़े से बड़ा गुनाह अल्लाह ताला के काबिल माफ़ी है, अगर इंसान माफ़ी मांग ले इस दुनिया की ज़िंदगी में। तो यहाँ पर एक और बात है, वो ये कि दिल में अगर जानबूझकर अल्लाह ताला की नाफरमानी का इरादा आया है और बैठ गया है, और दिल के अंदर तअम्मुद की कैफियत पैदा हो गई है, अल्लाह ताला के कानून को तोड़ने का एक इरादा बन गया है, तो ये भी ख़तरनाक बात है। लोगों में ये मशहूर हो गया है कि दिल में अगर कोई इरादा आता है तो उस पर कोई पकड़ नहीं है, नहीं, फ़र्क है, एक ही दिल में इरादे का आ जाना शैतान की तरफ से और आप उसको भगा दें फौरन, जो है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का है, और इसमें कि आप दिल में बसा लें और दिल में एक इरादा तश्कील दें, तो ये ख़तरनाक बात है। फरमाया वलाकिन मा तअम्मदत कुलूबुकुम, आगे फिर ये बताया गया कि देखो, नबी मोमिनों के मुकाबले में मोमिनों से ज़्यादा, मोमिनों की ज़ात पर नबी की ज़ात खुद मोमिनों के लिए मुकद्दम है, यानी मोमिन अपनी ज़ात से ज़्यादा नबी की ज़ात का एहतराम और नबी की ज़ात से मोहब्बत करें,
और नबी की ज़ात को अपनी ज़ात पर मुकद्दम समझें, एक बात तो यह है। फिर एक और बात कही, कहा कि नबी की बीवियाँ मोमिनों की माएँ हैं। यहाँ एक और उसूल बताया गया और वो उसूल ये बताया गया कि देखो, एक तो फितरत का कानून है कि माँ वो होती है कि जो कि जनती है, लेकिन ये जो फितरत का कानून है जो अल्लाह का दिया हुआ है, इसमें इस्तिस्ना करने का, एक्सेप्शन निकालने का और खुसूसी कवानीन बनाने का वही के ज़रिए से, वो इख्तियार अल्लाह ताला को है और अल्लाह ताला की उन चीज़ों में भी इताअत करना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला की मुतलक मुकम्मल इताअत करनी है। नबी की बीवियों ने मोमिनों को जाना नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला का हुक्म है, ये अल्लाह ताला का फरमान है कि नबी की बीवियां मोमिनों की माएँ हैं। अब कोई यहाँ ये नहीं कहेगा कि फितरत का कानून तो ये नहीं कहता है, फितरत का कानून तो ये कहता है कि जो जने वो माँ है, और ऊपर ही ये बात कही गई है, सूरह मुजादला में भी ये बात कही गई है। फरमाया, हाँ फितरत का कानून, उसकी भी तुम्हें पैरवी करनी है, वही का कानून, उसकी भी तुम्हें पैरवी करनी है। और अल्लाह ताला जो दोनों कानूनों का खालिक है, जो दोनों कानूनों का रब मालिक है, दोनों कानूनों को देने वाला है, उसको ये पूरा इख्तियार है कि वो कहीं पर किसी कानून वही को किसी कानून फितरत के ऊपर हावी कर दे और कहे कि यहाँ पर कानून फितरत की बात मत मानो जो कि मेरा ही दिया हुआ है, बल्कि उस मकाम पर इस खुसूसी कानून को मानो। नबी की बीवियाँ तो मोमिनों की माएँ हैं। तो इस तरह से मुकम्मल इताअत अल्लाह ताला की करना है। आगे फरमाया कि देखो, मोमिनों ने अपने मोमिन भाई बनाए हैं, मुहाजिर भाई बनाए हैं, उनसे मुआखात का रिश्ता किया है, भाईचारे का, उनसे वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, ईमानी मोहब्बत का कोई ठिकाना नहीं है, इस तरह से मोहब्बत करते हैं, ये अपनी जगह। लेकिन ये मोहब्बत भी जो खालिस ईमान की मोहब्बत है, जो ईमान के से फूटी है और जिसका मुहर्रिक सिर्फ ईमान है, ज़ाहिर है कि मोमिन भाई से, मुहाजिर भाई से मोहब्बत, ये खालिस ईमानी जज्बा है। ये ईमानी जज्बा भी इसकी इजाज़त नहीं देता है कि अल्लाह ताला के कानून को तोड़ा जाए या अल्लाह ताला के कानून के मुकाबले में कोई बात कही जाए। फरमाया कि देखो, तुम्हारे जो रिश्तेदार हैं, जो रिश्ते अल्लाह ताला ने बनाए हैं, उलुल अरहाम, ये अल्लाह ताला के बनाए हुए रिश्ते हैं, इन रिश्तों के मुकाबले में तुम ईमानी जज्बे के तहत भी इनके हुकूक तुम इनसे लेकर अपने मोमिन और मुहाजिर भाइयों को नहीं दे सकते हो। इल्ला अंतफालु इला औलियाइकुम मारूफा, अब जिनको तुमने अपना वली बनाया है, अपना दोस्त बनाया है, ईमान की बुनियाद पर, हिजरत की बुनियाद पर, उनके साथ भलाई करो, खूब भलाई करो, लेकिन उलुल अरहाम के जो खुसूसी हुकूक है, रिश्तेदारों के जो खुसूसी हुकूक है, वो रिश्तेदारों ही के हैं। तुम ईमानी जज्बे के तहत भी वहाँ पर तसरुफ नहीं कर सकते, कोई तब्दीली नहीं ला सकते। तो ईमानी जज्बा भी कहीं अल्लाह ताला की इताअत से आगे नहीं बढ़े, अल्लाह ताला की इताअत का पाबंद ही रहे। फरमाया, कान ज़ालिका फिल किताब मस्तूरा, किताब इलाही में ये सब लिखा हुआ है। और इस तरह से इताअत के सिलसिले में ये बात आई सामने कि अल्लाह ताला की मुकम्मल इताअत करनी है, किसी और को अल्लाह ताला की इताअत में शरीक नहीं करना है, क्योंकि अल्लाह हर इंसान के पास एक ही दिल है, तो अल्लाह ताला की इताअत और मोहब्बत से सरशार होना चाहिए। और ये कहा गया कि जो अल्लाह ताला के फितरी कवानीन फितरत हैं, अल्लाह ताला के दिए हुए बनाए हुए, उनकी पूरी पाबंदी करना है अल्लाह ताला की इताअत समझते हुए, और अल्लाह ताला ने जो वही के अहकामात दिए हैं उनकी भी पूरी इताअत करनी है, और अल्लाह ताला के इस इख्तियार को भी तस्लीम करना है कि वो जिस मकाम पर चाहे कवानीन फितरत के मुकाबले में अलग से कोई कानून दे जिसकी इताअत करना ज़रूरी हो। और ये भी कहा गया
कि ईमानी जज्बे के तहत भी किसी को इसकी इजाज़त नहीं है कि वो अल्लाह ताला के किसी कानून से आगे बढ़ने की कोशिश करे। तो ईमानी जज्बा भी, ईमान से पैदा होने वाला जज्बा भी हरगिज़ इताअत के हुदूद से आगे नहीं बढ़े। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि वो हमें अपना मुकम्मल मुतीउ फरमाबरदार बनाए और सच्चा मुतीउ फरमाबरदार बनाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।